नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज्जत के फजल करम और उसके एहसान से अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी पूरी टीम के साथ पंजाब के सैलाब ज़दा इलाकों का दौरा किया और अपनी हैसियत और अपने बिसात के मुताबिक उनके दुख दर्द को साझा करने की और उनका सहारा बनने की कोशिश की। इस सिलसिले में एक गुजारिश की आप हज़रात के सामने हाजिर हुआ हूँ। हमारे कुछ साथियों का ये हमें पैगाम मौसूल हुआ कि हमने कश्मीर के लिए कोई पैगाम जारी नहीं किया, लिहाजा मेरी आप तमाम हज़रात से गुजारिश है कि जिनकी जानिब से भी ये कमेंट या ये खबर आई है, मैं उनको ये बता देना चाहता हूँ कि हम वहाँ के लिए भी कमर बस्ता हैं और हमारे कुछ साथियों ने आपसे पहले भी वहाँ के लिए का पैगाम हम तक पहुँचाया। हम अल्हम्दुलिल्लाह उनके लिए भी ताउन का जरिया बनने की मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं। लिहाजा आप तमाम साथियों से भी मेरी गुजारिश है कि अगर आप फिक्रमंद हैं तो आप इस मुहिम में और इस आजमाइश की घड़ी में उनके लिए भी हमारे साथ भी आकर खड़े हो सकते हैं। इंशाअल्लाह हम हर जगह हर कदम पर अपनी हैसियत के मुताबिक खिदमत के लिए तैयार हैं।